क्या आपने कभी सोचा है कि बचपन में हम जो गौरैया अपने घरों में देखते थे वह अब कहां चली गई है? पहले तो ये हर घरों में दिखाई देती थी। सुबह सुबह उठते ही उसकी आवाज सुनकर हमारा मन खुश हो जाता था। ये हमारे घरों में घोंसला बनाती थी और अपने बच्चों को पालती थी। ये हमारे घरों को कीड़ों से बचाती थी, लेकिन अब ये कहीं नजर नहीं आती है। दरअसल अब ये विलुप्त हो रही है और इसका रीजन हम इंसान हैं। हम इंसानों के स्वार्थ के वजह से गौरैया के रहने के लिए जगह नहीं बची है। गौरैया के विलुप्त होने का एक बड़ा कारण बढ़ता शहरीकरण और विस्तार है। इससे प्राकृतिक आवास नष्ट हो गए हैं। जहाँ कभी